देश को फ्रांस से मिला राफेल बेड़े का 36वां विमान। जी हां, गुरुवार से पूर्वी क्षेत्र में सुखोई और चिनूक के साथ शुरू होगा अभ्यास। जी हां, गुरुवार 15 दिसंबर के दिन देश को 36वां आईएएफ राफेल विमान आईएएफ राफेल जेट मिल गया है। भारतीय वायुसेना आईएएफ ने मीडिया से बातचीत में बताया कि राफेल के बाद देश को अंतिम और 36वां आईएएफ राफेल विमान आज भारत पहुंचा है। आईएएफ ने आगे बताया कि विमान यूएई वायुसेना के टैंकर से मध्य हवा में तेजी से ईंधन भरने के बाद फ्रांस से भारत पहुंचा। जी हां, साल 2016 में भारत ने जिन 60,000 करोड़ रुपए से अधिक के सौदे पर हस्ताक्षर किए थे, उन सभी विमानों की डिलीवरी अब पूरी हो गई है। जय हिंद, जय भारत।